बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वेलकम बैक आवर चैनल। आज हम आपको बदलते मौसम की वजह से शदीद किस्म की खांसी और सीने की बीमारियों से फौरी निजात के लिए ज़बरदस्त नुस्खा बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे चैनल की हर नई वीडियो आप तक डायरेक्ट पहुँचती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। नाज़रीन किराम, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम वगैरह वगैरह जो है हमारी ज़िंदगी के मामूलात का एक अहम हिस्सा है। हम में से तकरीबन 90% अफराद साल में कम अज़ कम एक मरतबा ज़रूर इनसे वास्ता पड़ता है और कुछ ऐसे भी हैं जो साल में 2 से 3 बार इन अवारिस से नबरत आज़मा होते हैं। खांसी की वजह बनने वाले वायरस नाक और गले में मौजूद झिल्लियों में सोजिश का बायस बनते हैं। इसके अलावा फेफड़ों पर भी असरअंदाज होते हैं, जिसकी वजह से मुसलसल खुशक खांसी का सिलसिला शुरू हो जाता है। इसकी वजह साइनस की मुतवर्रम झिल्लियों से रतूबत का हलक में उतरना होता है, जिससे गले में खराश पैदा होती है और खांसी की लहर उठती है। मुसलसल रहने वाली शदीद खांसी को ख़त्म करने के लिए आज आपको एक ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा बताएंगे। इस नुस्खा के जो अज्जा हैं वो ये है: केले 2 अदद दरमियाने साइज़ के, पानी 1 गिलास, शहद या चीनी 2 चाय के चम्मच। अगर शहद इस्तेमाल करना हो तो पानी को उबाल कर इस्तेमाल करें। नाज़रीन किराम, ये थे आपके नुस्खा के अज्जा। इसको बनाने का तरीका ये है कि आपने केलों को किसी लकड़ी के चम्मच या कांटे के साथ अच्छी तरह पीस लेना है। पीसने के बाद उसमें चीनी डाल लें और अच्छी तरह दोबारा पीसें। अब इसमें उबला हुआ पानी डाल लें और चम्मच की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लें और 30 मिनट तक पड़ा रहने दें। इसके बाद इस महलूल को जाली की मदद से किसी बर्तन में छान लें। तो अगर आप चीनी की जगह शहद डालने का इरादा रखते हैं तो छने हुए पानी में शहद मिलाएं। हफ्ते में 3 दिन का इस्तेमाल ही हर तरह की शदीद खांसी से निजात देगा और आपको दोबारा खांसी नहीं होगी। इंशाअल्लाह इस नुस्खा को ज़रूर आजमाएं और इससे फ़ायदा उठाएं। उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारी इस वीडियो को देखने का शुक्रिया। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।